Very good morning, students. I am Mrityunjay Singh, TGT Social Science. I welcome you all in my online social science class. Dear students, in this video, we will continue the lesson from trade to territory. Dear students, in part first, we discussed on so many topics. We should once again recap those topics. We discussed on decline of Mughal dynasty. In this topic, we discussed after the death of Aurangzeb, many regional kingdoms were established. Local rulers, governors, big zamindars, mansabdars asserted their authority. They declared themselves independent. Decline of Mughal dynasty paved the way for East India Company to establish its rule in India. Advent of European trading companies in India. Bharat mein European vyapari companiyon ka aagman. In this topic we discussed after the discovery of sea route from Europe to India. Many European trading companies came India and traded many things. They purchased things at lower prices and sold those things at higher prices in Europe. These European companies were Portuguese, Dutch, British and French. The sequence of advent of European companies was first Portuguese came, followed by Dutch, British and French. Among all these European trading companies, British emerged most powerful and they traded for a long time in India. British East India Company. In this topic, we learned how East India Company got sole right to trade with the East. Queen Elizabeth I gave East India Company a grant to trade with the East. Things that attracted Europeans to India. Fine qualities of cotton, silk and spices attracted Europeans to India. After that we discussed on trade to battle between companies. How competition in trade led to battles. In all those battles, British East India Company emerged most powerful company and British East India Company made other rival competitors out from business, out from trade. East India Company begins trade in Bengal. In this section, we discussed East India Company established its factory on the bank of River Hooghly in 1651 and started trade conflict between Nawabs of Bengal and company. After the death of Aurangzeb, Nawab of Bengal asserted their authorities. They refused to extend concessions given by Aurangzeb. Company was angered. Company was not happy with Nawabs of Bengal. Nawabs of Bengal wanted tribute from company to continue its trade. But company did not want to pay tribute and duties to trade. This conflict slowly increased between Nawabs of Bengal and company.
विच रिजल्टेड इंटू बैटल ऑफ प्लासी. बैटल ऑफ प्लासी. बैटल ऑफ प्लासी वॉज फॉट बिटवीन सिराजुद्दौला, नवाब बंगाल एंड रॉबर्ट क्लाइव, कमांडर ऑफ ब्रिटिश आर्मी. इन दिस वॉर सिराजुद्दौला वॉज डिफीटेड बाई रॉबर्ट क्लाइव. सिराजुद्दौला लॉस्ट बैटल ऑफ प्लासी बिकॉज हिज कमांडर मीर जाफर डिड नॉट गिव कंपनी टू सिराजुद्दौला. सिराजुद्दौला कुड नॉट मैनेज टू विन वॉर एंड इन दिस वॉर सिराजुद्दौला डाइड ऑफ हिज इंजरीज. After the Battle of Plassey, Mir Jafar was made Nawab of Bengal. But Mir Jafar was not a very worthy ruler. He was not capable to rule Bengal. As company promised Mir Jafar to make him Nawab of Bengal, company made him. But Mir Jafar could not fulfill the expectations of company. Company wanted more concessions and more privileges in trade. In beginning, Mir Jafar worked upon the line of instruction of company. But with time, Mir Jafar began ignoring the instructions of company. Now the company was not happy. Company removed Mir Jafar as Nawab of Bengal and made Mir Qasim as Nawab of Bengal. Battle of Plassey ke baad Mir Jafar Bengal ka Nawab bana. ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी बंगाल में एक ऐसा शासक चाहती थी जो उनके इशारों पर चले, कंपनी जो कहे वही वो करे. कंपनी चाहती थी कि व्यापार में उसे कोई भी असुविधा ना हो. इसके लिए उन्होंने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया. शुरुआत में मीर जाफर कंपनी के द्वारा दिए गए निर्देशों पर ही काम करता रहा, लेकिन समय के साथ वह अब कंपनी के निर्देशों को इग्नोर करने लगा, जिसके कारण से कंपनी अब उससे खुश नहीं थी. कंपनी ने उसको हटाकर मीर कासिम को बंगाल का नवाब बना दिया. मीर कासिम जो कि एक योग्य शासक था, उसके अंदर एक शासक बनने की योग्यता थी. बंगाल का नवाब बनते ही उसने स्वतंत्र शासक होने का सपना उसने देखना शुरू कर दिया. ही बिगैन ड्रीमिंग बीइंग अ इंडिपेंडेंट रूलर, नॉट द पपेट रूलर, नॉट द पपेट ऑफ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी. वह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों की कठपुतली नहीं बनना चाहता था कि उसके इशारों पे नाचे. इसके लिए उसने अपनी राजधानी को सबसे पहले मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थापित की. यहाँ पे आप देखिए, मीर कासिम शिफ्टेड हिज कैपिटल टू मुंगेर. मीर कासिम का यह पहला स्टेप था स्वतंत्र शासक बनने में. इसके बाद उसने कुछ फॉरेनर्स ट्रेनर्स को, कुछ विदेशी ट्रेनर्स को उसने अपॉइंट किया अपनी आर्मी को ट्रेन करने के लिए. वह चाहता था कि उसकी आर्मी आधुनिक युद्ध कला में कुशलता पाए. मीर कासिम वांटेड हिज आर्मी टू बी ट्रेन्ड इन मॉडर्न वॉरफेयर. फॉर दिस पर्पज ही इन्वाइटेड फॉरेनर
to train his army. All these steps of Mir Qasim angered British East India Company. Mir Qasim के ये सभी कदम British East India Company को पसंद नहीं आए और British East India Company नाराज हो गई. Now company wanted to remove Mir Qasim as Nawab of Bengal. But till now, Mir Qasim strengthened his army. अब कंपनी चाहती थी कि मीर कासिम को वो बंगाल के नवाब के पद से हटा दें, लेकिन अब तक मीर कासिम अपनी सेना को मजबूत कर चुका था. मीर कासिम वांटेड टू ओवरथ्रो द रूल ऑफ और वी कैन से मीर कासिम वांटेड टू ओवरथ्रो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी फ्रॉम बंगाल. मीर कासिम ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल से बाहर करना चाहता था. फॉर दिस एम ही मेड एन अलायंस विद नवाब ऑफ अवध एंड मुगल एम्परर शाह आलम सेकेंड. इसके लिए उसने मुगल एम्परर शाह आलम द्वितीय और बंगाल अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ एक अलायंस बनाया. और इस तरीके से मीर कासिम की सेना, अवध के नवाब की सेना और शाह आलम द्वितीय की सेनाओं ने मिलकर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ युद्ध का ऐलान कर दिया. इस प्रकार से इन तीनों की सेनाओं और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में बक्सर नामक स्थान पर युद्ध हुआ, जिसे बक्सर के युद्ध के नाम से जाना जाता है. यह युद्ध 22 अक्टूबर 1764 को हुआ. बक्सर आल्सो स्पेल्ड बक्सर. दिस वॉर टुक प्लेस ऑन 22 अक्टूबर 1764. This war was fought between the forces of British East India Company, commanded by Major Hector Munro, and the combined army of an alliance of Indian states, including Bengal, Awadh, and Mughal Empire. In this war, alliance forces were defeated by East India Company. इस युद्ध में अलायंस फोर्सेस जो थी, जिसमें बंगाल की सेना शामिल थी, अवध की सेना शामिल थी और मुगल एम्परर शाह आलम सेकंड की सेना शामिल थी, हुआ या युद्ध हार गई, जिसके कारण से अब शाह आलम द्वितीय जो कि मुगल एम्परर था, उसको अंग्रेजों के साथ एक संधि करनी पड़ी. उस संधि का नाम इलाहाबाद की संधि है. यहाँ पे आप देख सकते हैं हु फॉट द बैटल. दिस बैटल वॉज फॉट इन अक्टूबर 1764. दिस वॉर वॉज फॉट बिटवीन ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी एंड अलायंस फोर्सेस, फोर्सेस ऑफ मीर कासिम, फोर्सेस ऑफ शुजाउद्दौला एंड शाह आलम. इन दिस पिक्चर यू कैन सी द बैटल ऑफ बक्सर. बक्सर कहाँ पे है? ये पटना से पश्चिम में बिहार राज्य में स्थित है. व्हाट वॉज द रिजल्ट ऑफ दिस बैटल? आफ्टर द बैटल ऑफ बक्सर व्हाट हैपेंड, व्हाट इवेंट्स टुक प्लेस? First, Mir Qasim lost the battle and Mir Jafar was again made the Nawab. Mir Qasim ये युद्ध हार गया. जैसे मैंने पहले ही बताया, alliance forces या युद्ध हार गए, मतलब Mir Qasim, लखनऊ का नवाब और शाह आलम, तीनों ही ये युद्ध हार गए.
एक बार फिर से अब मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया गया। पहले तो ये हुआ, ट्रिटी ऑफ इलाहाबाद वॉज साइंड इन 1765। इलाहाबाद की संधि शाह आलम द्वितीय और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में एक समझौता हुआ। कहाँ पे समझौता हुआ? इलाहाबाद में। कब हुआ? 1765 को। इस समझौते के तहत अब कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी मिल गई। दीवानी का क्या अर्थ होता है? दीवानी का अर्थ होता है राइट टू कलेक्ट टैक्सेस, कर को वसूलने का अधिकार। इस इलाहाबाद की संधि में शाह आलम ने कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा में टैक्स लेने की, टैक्स को कलेक्ट करने का अधिकार दे दिया। कहने का अर्थ ये है अब कंपनी बंगाल, बिहार और उड़ीसा में लोगों से टैक्स ले सकती थी। नाउ कंपनी गॉट राइट टू कलेक्ट टैक्सेस फ्रॉम बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा, एंड इन रिटर्न कंपनी पेड 26 लाख रुपीस एनुअली टू मुगल एम्परर। इसके बदले में अब कंपनी मुगल एम्परर शाह आलम को 26 लाख रुपए साल में देने का वादा किया। सुजाउद्दौला जो कि अवध का नवाब था, उसे भी कंपनी को 50 लाख रुपए देने पड़े। ये 50 लाख उसे क्यों देने पड़े? क्योंकि बैटिला बक्सर में कंपनी को जो भी नुकसान हुआ था, उस नुकसान की भरपाई के लिए, टू कंपनसेट द लॉस हैपेंड इन बैटिला बक्सर, सुजाउद्दौला हैड टू पे 50 लाख रुपीस एज कंपनसेशन। इस तरीके से हम देखते हैं बैटल ऑफ बक्सर का जो युद्ध था, एक निर्णायक युद्ध था ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए, क्योंकि अब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत की राजनीति में प्रवेश कर चुका था। विद द बैटल ऑफ बक्सर नाउ ईस्ट इंडिया कंपनी इंटर्ड इन पॉलिटिकल अफेयर्स ऑफ इंडिया। कौन कौन से रिजल्ट्स थे बैटल ऑफ बक्सर के, यहाँ पे आप देख लीजिए। मीर जाफर एक बार फिर से बंगाल का नवाब बन गया। इसके पहले वो बैटल ऑफ प्लासी के बाद बना था, लेकिन बैटल ऑफ प्लासी के बाद जब बंगाल का नवाब बना तो कंपनी के एक्सपेक्टेशंस पे, कंपनी के आशाओं पे वो खरा नहीं उतरा, जिसके कारण से उसको हटाकर मीर कासिम को नवाब बना दिया गया। लेकिन मीर कासिम जो कि अंग्रेज़ों के हाथों की कठपुतली नहीं बनना चाहता था, उसने अंग्रेज़ों के खिलाफ युद्ध किया और वो युद्ध हार गया, जिसके कारण से एक बार फिर से मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया गया। इलाहाबाद की संधि हुई, समझौता हुआ इलाहाबाद में। ये समझौता शाह आलम द्वितीय जो कि मुगल एम्परर था उस समय, और कंपनी के बीच में हुआ। इस प्रकार से इस समझौते में कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा में टैक्स को कलेक्ट करने का अधिकार मिल गया। ये बहुत ही निर्णायक युद्ध था। कंपनी एज दीवान ऑफ बंगाल, एज वी डिस्कस्ड इन प्रीवियस स्लाइड, इन 1765 मुगल एम्परर अपॉइंटेड कंपनी एज दीवान ऑफ प्रोविंसेस ऑफ बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा। दीवानी अलाउड द कंपनी टू यूज वास्ट रेवेन्यू रिसोर्सेज ऑफ बंगाल। नाउ रेवेन्यूज फ्रॉम इंडिया could finance company expenses. These revenues could be used to purchase cotton, silk, textile in India and maintain company troops etc. जैसा कि पहले ही डिस्कस हुआ, 1765 में शाह आलम और कंपनी के बीच में समझौता हुआ, जिसके कारण से इस समझौते में कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी मिल गई। इस प्रकार से अब कंपनी को इन तीनों ही प्रोविंसेस में टैक्स को कलेक्ट करने का राइट मिल गया। इस तरह से टैक्स को कलेक्ट करने के राइट्स मिलने के बाद अब कंपनी को अपने एक्सपेंसेस के लिए इंग्लैंड से पैसा नहीं मंगाना पड़ता था। पहले कंपनी को भारत में
सेना को रखने के लिए, अफसरों को वेतन देने के लिए, यहाँ पे चीज़ों को ख़रीदने के लिए इंग्लैंड से सोना, चांदी और दूसरे प्रेशियस थिंग्स मंगाने पड़ते थे। लेकिन जब कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी मिल गई, वहाँ पे टैक्स कलेक्ट करने का राइट मिल गया, अब कंपनी इन्हीं टैक्सेस से उन सभी खर्चों को पूरा कर सकती थी जिन खर्चों के लिए पहले कंपनी को इंग्लैंड से पैसा मंगाना पड़ता था। अब कंपनी इन्हीं टैक्सेस से भारत में सिल्क, कॉटन, स्पाइसेस और दूसरी तरह की चीज़ों को खरीद सकती थी। कहने का अर्थ है भारत में, भारत के पैसे से ही अब वो भारत में सामानों को खरीदने लगे थे। अब कंपनी धीरे धीरे ये सोचने लगी थी कि किस प्रकार से बंगाल, बिहार और उड़ीसा के जो रिसोर्सेज हैं, यहाँ के जो संसाधन हैं, इनका भरपूर मात्रा में उपयोग कैसे किया जाए। नाउ कंपनी स्टार्टेड टू एक्सप्लॉइट द वास्ट रिसोर्सेज ऑफ इंडिया। नाउ कंपनी स्टार्टेड टू बी द रूलर ऑफ इंडिया। अब कंपनी भारत के शासक के रूप में अपने आप को सोचने लगी कि यदि भारत में शासन किया जाए तो भारत के जो भी रिसोर्सेज हैं, जो संसाधन हैं, इनका उपयोग किया जा सकता है। इसके लिए ज़रूरी था कि ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्रों में ब्रिटिश का शासन हो। केवल बंगाल, बिहार और उड़ीसा में ही नहीं, बल्कि दूसरे क्षेत्रों में भी कंपनी का शासन रहे। तभी कंपनी यहाँ के संसाधनों का उपयोग कर सकती है और अपने व्यापार को बढ़ा सकती है, फैला सकती है। इसके लिए ज़रूरी था कि उन सभी क्षेत्रों को जीतना जो अभी कंपनी के हाथों में नहीं थे। टू एक्सप्लॉइट द वास्ट रिसोर्सेस ऑफ इंडिया एंड टू एक्सपेंड द ट्रेड, इट वॉज नेसेसरी टू मेक मैक्सिमम पार्ट्स ऑफ इंडियन टेरिटरीज बी द पार्ट ऑफ ब्रिटिश इंडिया। फॉर दिस पर्पज ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी अपॉइंटेड रेजिडेंट्स इन स्टेट्स। These residents had power to interfere in the internal affairs of the Indian states. Company ने अब residents appoint करना start किया। ये residents Indian states के internal matter में भी interfere करते थे। जो राजा थे वो क्या नियम बनाएंगे, क्या कानून बनाएंगे, उनकी नीति क्या होगी, उनकी पॉलिसी क्या होगी, कौन नेक्स्ट रूलर होगा, इसका भी निर्णय इन रेजिडेंट्स के माध्यम से किया जाता था। ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्रों पे अपना शासन बढ़ाने के लिए, अपने रूल को एक्सपेंड करने के लिए कंपनी ने बहुत सारी नीतियों का भी अनुसरण किया। टू रूल ओवर मोर पार्ट्स ऑफ इंडियन टेरिटरीज ब्रिटिश फॉलोड मैनी पॉलिसीज। दीज पॉलिसीज वर ब्रॉट टू मेक इंडियन रूलर्स वीक। वन ऑफ द दीज पॉलिसीज वॉज सब्सिडियरी अलायंस, सहायक संधि, बहुत इंपॉर्टेंट है। सहायक संधि क्या थी, इसमें हम चर्चा कर लेते हैं। अकॉर्डिंग टू द टर्म्स ऑफ दिस अलायंस इंडियन रूलर्स वर नॉट अलाउड टू हैव दियर इंडिपेंडेंट आर्म फोर्सेस, दे वर टू बी प्रोटेक्टेड बाय कंपनी।
they had to pay for subsidiary forces that the company was supposed to maintain for purpose of this protection. If Indian states, Indian rulers failed to make the payment, then part of their territory was taken away as penalty. सहायक संधि क्या थी? यह अंग्रेजों की एक नीति थी भारत के राजाओं को, इंडियन रूलर्स को कमजोर करने की। इस नीति के अनुसार अब भारत के राजाओं को, जो इंडियन रूलर्स थे, उनको अपनी सेना रखने की इजाज़त नहीं थी। अब इंडियन रूलर्स, भारतीय राजा, अपनी सेना नहीं रख सकते थे। जाहिर सी बात है, अब उनको अपनी सुरक्षा के लिए, जो भारतीय राजा थे उनको अपनी सुरक्षा के लिए कंपनी पे निर्भर होना पड़ता था। नाउ इंडियन रूलर्स डिपेंड ऑन कंपनी फॉर देयर प्रोटेक्शन। फॉर प्रोटेक्शन दे हैड टू पे समथिंग। प्रोटेक्शन के लिए अब इनको कुछ पे करना पड़ता था। जो राजा पेमेंट करने में असफल हो जाता था, उसके राज का कुछ हिस्सा ब्रिटिश राज्यों में मिला दिया जाता था। इफ इंडियन रूलर्स फेल टू मेक पेमेंट, देयर पार्ट ऑफ टेरिटरीज टेकन अवे एज पेनालिटी। ये एक तरीका था इंडियन रूलर्स को कमजोर करने का और उनके राज्यों को हड़पने का, छीन लेने का। इस तरीके से ब्रिटिश ने अब अपने व्यापार के साथ साथ अपने रूल को भी एक्सपेंड करना शुरू किया। हु ब्रॉट दिस पॉलिसी? लॉर्ड वेलेसली। Subsidiary alliance was introduced by Lord Wellesley. Tipu Sultan, the Tiger of Mysore. Dear students, there were many Indian rulers who never accepted the rule of British East India Company. बहुत सारे राजा ऐसे भी थे जिन्होंने British East India Company के रूल को एक्सेप्ट नहीं किया। They decided to fight battle against British East India Company. They never wanted to be the puppet of company. वो कंपनी के हाथों की कठपुतली नहीं बनना चाहते थे। One of these rulers was Tipu Sultan, the Tiger of Mysore. Mysore had grown in strength under leadership of powerful rulers like Hyder Ali, ruled from 1761 to 1782, and his famous son Tipu Sultan ruled from 1782 to 1799. British wanted Hyder Ali and his son to accept the rule of company, but Hyder Ali and Tipu Sultan both refused to accept. Four wars were fought between forces of Mysore and British East India Company. These wars were fought in 1767 to 1769, second war 1782-84, third war 1790-1792, and fourth war and last 1799. In second war, Hyder Ali died of his injuries, and in this war Tipu Sultan became emperor of Mysore. And in last war 1799, war of Seringapatam, Tipu Sultan died. In this way, in last war, company
won Mysore. And Mysore was assimilated in British Empire. In the map you can see Mysore located in present Karnataka. Causes of conflict. What were the causes of conflict between Mysore and British East India Company? Mysore controlled the profitable trade of Malabar coast, where company purchased pepper and cardamom. Mysore ने मालाबार कोस्ट से होने वाले फायदेमंद व्यापार को कंट्रोल में ले लिया, जहां से कंपनी काली मिर्च और इलायची खरीदती थी. In 1785, Tipu Sultan stopped the export of sandalwood, paper, cardamom through the ports of his kingdom. 1785 में टिपु सुल्तान ने सैंडलवुड, जिसको चंदन की लकड़ी कहा जाता है, चंदन की लकड़ी, काली मिर्च और इलायची के व्यापार को उसके राज्य के बंदरगाह से होने वाले व्यापार को उसने रोक दिया. कहने का अर्थ है, जितने भी व्यापार उसके किंगडम से होते थे, उन सभी व्यापार को उसने रोक दिया. ही डिसअलाउड लोकल मर्चेंट्स फ्रॉम ट्रेडिंग विद कंपनी. उसने अपने राज्य के स्थानीय व्यापारियों को कंपनी के साथ व्यापार करने से भी रोक दिया. इस प्रकार से ये सभी कारण बने मैसूर और कंपनी के बीच में संघर्ष के. तो पहला कारण हम चर्चा फिर से कर लेते हैं कि मालाबार कोस्ट ये आपका केरला में है. मालाबार कोस्ट से होने वाले व्यापार को मैसूर ने कंट्रोल कर लिया. इसके बाद 1785 में टीपू सुल्तान ने उसके राज्य से होने वाले व्यापारों पर रोक लगा दी, और उसने लोकल मर्चेंट्स, जो स्थानीय व्यापारी थे, उनको कंपनी के साथ व्यापार करने से भी रोक दिया. इस प्रकार से हम देखते हैं कि मैसूर और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में चार युद्ध हुए, और अंतिम युद्ध में जाकर कंपनी को सफलता मिली और मैसूर ब्रिटिश एम्पायर में शामिल कर लिया गया. वॉर विद मराठास. मराठा भी ऐसी शक्ति थे जो कि वो अंग्रेजों के हाथों की कठपुतली नहीं बनना चाहते थे. 1761 में पानीपत के तीसरे युद्ध के बाद मराठा शक्ति कमजोर हो गई थी. मराठा कई भागों में बढ़ चुके थे, जिसके कारण से अब कंपनी के लिए आसान हो गया था कि मराठा एम्पायर को ब्रिटिश एम्पायर में शामिल कर लिया जाए. द मराठा वर्स सबड्यूड इन सीरीज ऑफ वॉर्स. इन द फर्स्ट वॉर 1775 to 1782 दैट एंडेड इन 1782 विद द ट्रीटी ऑफ सालबाई, देयर वॉज नो क्लियर विक्टर. पहला वार मराठा और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में 1775 से लेकर 1782 के बीच में हुआ, और इस वॉर में किसी की भी विजय नहीं हुई. दोनों के बीच में एक संधि हो गई जिसको ट्रीटी ऑफ सालबाई कहा गया. सेकेंड वॉर, दूसरा जो युद्ध था वो 1803 से लेकर 1805 तक चला. सेकेंड एंग्लो मराठा वॉर वॉज फॉट ऑन डिफरेंट फ्रंट्स, रिजल्टिंग इन ब्रिटिश गेनिंग उड़ीसा एंड टेरिटरीज नॉर्थ ऑफ यमुना रिवर, इंक्लूडिंग आगरा दिल्ली. सेकेंड वॉर में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को कुछ सफलता मिली, और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मराठाओं से उड़ीसा का कुछ हिस्सा और आगरा और दिल्ली के कुछ हिस्सों को ब्रिटिश एम्पायर में शामिल कर लिया.
तीसरा युद्ध फाइनली द थर्ड एंग्लो मराठा वॉर टू प्लेस इन 1817 to 1819. इन दिस वॉर मराठा पावर वॉज क्रश्ड. इस युद्ध में मराठा शक्ति को पूरी तरीके से नष्ट कर दिया गया और अब पेशवा जो कि मराठा शक्ति में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता था, एक महत्वपूर्ण पद था, अब वह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का पेंशनर बन गया. इस मैप में आप देखिए मराठा कॉन्फेडरेसी पूरा ब्रिटिश इंडिया में शामिल हो गया, बंगाल तो शामिल ही था, मैसूर तीनों ही शामिल हो चुके थे. यहाँ पे आगरा और दिल्ली को भी देखिए किस प्रकार से आगरा और दिल्ली को भी कंपनी ने छीन कर ब्रिटिश इंडिया में मिला दिया. इस प्रकार से हम देखते हैं कि जितने भी रीजनल पावर्स थे उन रीजनल पावर्स को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सप्रेस्ड कर दिया, क्रश कर दिया और उनकी पावर को पूरी तरीके से नष्ट करके अपनी सुपरमैसी को उन्होंने इस्टेब्लिश करने का प्रयास किया.